अरे पकड़ो उसे, बच्चा ले गया, जल्दी। देखा आपने, ये वीडियो जहां का भी है भाई, बच्चों को बड़ा सावधान से रहना चाहिए खुले खुले एरिया के अंदर में। अभी देखो घटना बहुत बुरी हो जाती है, बच्चे को ना उड़ा जाता और ऊपर से ना ये गिर देता उसको, और भाई कुछ भी हो सकता था। तो बच्चों को खासकर ध्यान रखें, जो खुले एरिया हैं। कलयुग चल रहा है भाई, कुछ भी हो सकता है। फिर से देखो एक बार वीडियो। अरे पकड़ो उसे, बच्चा ले गया, जल्दी।